नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज मैं आपको लीवो कफ टैबलेट के बारे में जानकारी देने वाली हूँ। हम इस वीडियो में जानेंगे कि इस टैबलेट को किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है, इसमें क्या कॉम्पोजिशन पाए गए हैं, उनका वर्क क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसकी प्रॉपर डोज क्या है और इसके सेफ्टी एडवाइस क्या है। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि जो लेवो कफ टैबलेट है, इसमें क्या कॉम्पोजिशन पाए गए हैं। जो लेवो कफ टैबलेट है, इसमें जो ग्वाइफेंसिन है जी 50 mg पाया गया है और जो ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है जी 4 mg पाया गया है और जो क्लोरोफेनरामाइन मिलिएट है जी 4 mg पाया गया है। फिनाइलहेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg एंड पैरासिटामोल 325 mg पाया गया है और ये लैबोरेट कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है वो है मात्र 28 रुपीज़, 28 रुपीज़ और आपको इसकी ईच स्ट्रिप में 10 टैबलेट्स मिल जाएंगी। चलिए अब हम इसके वर्क के बारे में जानते हैं कि इसमें जो कॉम्पोजिशन पाए गए हैं उनका वर्क क्या है। जो लेवो कफ टैबलेट है, ये जो दवा है जे कफ एंड कोल्ड प्रेपरेशन क्लासेस से बिलोंग करती है। ये 5 कॉम्पोजिशन में मिलकर बनी हुई दवा है। इसमें जो ग्वाइफेंसिन पाया गया है ये एक एक्सपेक्टोरेंट है। ये वर्क क्या करता है, इंक्रीज करता है फ्लूइड की वॉल्यूम को एयरवे में और रिड्यूस करता है स्टिकीनेस ऑफ म्यूकस को, जिससे कि हेल्प होती है इजीली सांस लेने में। दूसरा, इसमें जो ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड पाया गया है ये एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। ये वर्क क्या करता है, थिनिंग करता है एंड लूजनिंग करता है फेल्गम को, मीन्स म्यूकस को, जो लंग्स में, विंड पाइप में और नोज में होती है, जिससे कि म्यूकस इजीली कफ आउट होकर बाहर निकल जाती है। तीसरा, इसमें जो क्लोरोफेनरामाइन पाया गया है इसे एंटीहिस्टामाइन भी कहते हैं, जिसे कि एंटी एलर्जिक ड्रग्स भी कहते हैं। ये वर्क क्या करता है, ब्लॉक करता है हिस्टामाइन को, जिसकी वजह से एलर्जिक रिएक्शंस आते हैं। और जो फिनाइलएफ्रिन है ये एक डिकॉन्जेस्टेंट है जो कि वर्क क्या करता है, कंट्रैक्टिंग एंड नैरोइंग करने में ब्लड वेसल्स को, जिससे कि रिलीफ मिलती है कंजेशन से और म्यूकस प्रोडक्शन से। लास्ट में इसमें जो पैरासिटामोल पाया गया है ये एक एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक मेडिसिन है। ये वर्क क्या करता है, सर्टेन केमिकल मैसेंजर्स की प्रोडक्शन को इनहेबिट करता है ब्रेन में, मीन्स जो प्रोस्टाग्लैंडिन होता है उसकी प्रोडक्शन को इनहेबिट करता है, जिसकी वजह से फीवर और पेन होती है। चलिए अब हम इसके यूजेस के बारे में जान लेते हैं कि जो लेवो कफ टैबलेट है इसका यूज़ किन कंडीशन में किया जा सकता है। जो लेवो कफ टैबलेट है इसका यूज़ रिड्यूस सिम्टम्स ऑफ कॉमन कोल्ड एंड एलर्जिक सिम्टम्स, मीन्स जो कॉमन कोल्ड क्या होता है, ये एक रेस्पिरेटरी इलनेस है जो कि नोज़ और थ्रोट को अफेक्ट करती है, जो कि रिहाइनो वायरस की वजह से होता है। ये वायरस क्या होता है, ये एंटर करता है बॉडी में थ्रू द नोज, माउथ और आईज एंड स्प्रेड हो जाता है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से एयर में, जब पेशेंट स्नीजिंग करता है, छींकता है, कफ करता है, खांसता है या फिर बातें करता है। एलर्जिक सिम्टम्स जैसे कि रनिंग नोज, नाक में से पानी बहना, वाटरी आइज, आंखों में से पानी आना, स्नीजिंग मीन्स छींके आना, स्टफी नोज हो जाना, नाक बंद हो जाना, या फिर ईचिंग होना स्किन पर, या फिर स्वेलिंग हो जाना। इसके बिना इस टैबलेट का यूज़ ब्रोंकियल अस्थमा के लिए भी यूज़ किया जाता है, या फिर किसी पेशेंट को एलर्जिक कफ हो गई है उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर पेशेंट को स्मोकर्स कफ, मीन्स जो स्मोकिंग करते हैं उनको जो कफ होती है उससे भी ये रिलीफ दिलाता है, या फिर इस टैबलेट को फीवर, हेडेक, बॉडी पेन के लिए भी यूज़ किया जा सकता है।
लूजन कर देती है फेल्गम को, मीन्स जो म्यूकस बलगम होती है उसको ये लूजन कर देती है और रिड्यूस करती है एक्सेसिव म्यूकस को कफ आउट के ज़रिए। और ये डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, जब आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही हो उससे भी ये रिलीफ दिलाती है। इसके ऊपर भी मेंशन किया गया है ये टैबलेट एक एंटी एलर्जिक, एनाल्जेसिक, एंटीपैरेटिक और ये एक परफेक्ट रेमेडी है स्मोकर्स कफ के लिए, एलर्जिक कफ के लिए और ड्राई कफ के लिए। चलिए अब हम इसकी डोज के बारे में जान लेते हैं। जो लेवोकॉफ टैबलेट है इसकी जो डोज और ड्यूरेशन होती है वो पेशेंट की एज, सेक्स और उसके वेट पर डिपेंड करती है। अदरवाइज इस टैबलेट को आप दिन में 2 बार पानी के साथ ले सकते हैं। कभी भी इस टैबलेट को तोड़कर चबाकर नहीं खाना चाहिए। चलिए अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं नर्वसनेस होना, ड्राउजीनेस होना, डिजीनेस होना, रेस्टलेसनेस होना, वॉमिटिंग आना, इंसोम्निया मीन्स नींद कम आना, ब्लरड विजन होना, धुंधला दिखाई देना, ड्राई माउथ होना, मुंह सूखना और ड्राई नोज और थ्रोट हो जाना। ये जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं ये कुछ ही समय के बाद अपने आप सबसाइड हो जाते हैं, लेकिन अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट सीवियर में नज़र आए तो अपने नियरली डॉक्टर के साथ संपर्क जरूर करें। चलिए लास्ट में इसके कुछ सेफ्टी एडवाइस के बारे में जान लेते हैं। इसके सेफ्टी एडवाइस है अल्कोहल में इस टैबलेट को अनसेफ माना गया है। प्रेगनेंसी में, ब्रेस्ट फीडिंग में, सीवियर लीवर की डिसीज़ में, सीवियर किडनी के डिसीज़ में इस टैबलेट को नहीं लेना है। 12 साल से कम उम्र के बच्चे को भी इस टैबलेट को नहीं देना है। जब भी आप इस टैबलेट का यूज़ कर रहे हैं तो प्लेंटी ऑफ वाटर का सेवन करना है, मीन्स पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। अल्कोहल और ड्राइविंग अवॉइड करनी है ड्राइविंग, बिकॉज ड्राइविंग के ड्यूरिंग पेशेंट को ड्राउजीनेस या डिजीनेस हो सकती है। ओवरऑल जाने तो जो लेवोकॉफ टैबलेट है इसका यूज़ किसी भी तरह की एलर्जिक रिएक्शंस या फिर कॉमन कोल्ड, कफ प्रॉब्लम, फेल्गम, ब्रोंकियल अस्थमा के लिए किया जा सकता है। आशा करती हूँ कि आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।